Hello viewers, myself is Anshu Mansoori, and today we are starting with the second lecture, that is projection of point. In the previous lecture, we understand the definition of orthographic projection, the principle behind the orthographic projection, and we are able to define the address of a point when it is situated in all the four quadrants. Okay, चारों quadrant में हमने point के address को define करना सीखा था. Orthographic कैसे काम करता है, क्या principle है, क्या definition है, हमने देख ली. Now today we will understand how to draw the projection of a point orthographically. Okay, so let us begin with the topic. Now you can see I have four quadrants: first quadrant, second quadrant, third quadrant, and fourth quadrant. There are four quadrants, and in every quadrant I will draw a point. In first quadrant, point A; second, R; third, Q. In fourth quadrant, point B is there. Okay. In first quadrant, let us begin with the first quadrant. पहले quadrant से हम शुरू करते हैं यहाँ पे. Now the address of point is 20 mm above the HP, horizontal plane; 30 mm in front of the vertical plane; HP से 20 mm ऊपर है और VP से 30 mm आगे है. ठीक है. So have an idea. You can see this is my vertical plane and this is my horizontal plane. As we discussed in the previous lecture, that for drawing front view, top view, and side view of an object, we require three principal plane: vertical principal plane, horizontal principal plane, and profile plane. And all the three planes should be perpendicular to each other. ये सारे plane आपस में 90 degree पर होना जरूरी है. Okay? So these are my two principal plane: vertical plane and horizontal plane. Both are perpendicular to each other. ये दोनों एक दूसरे से 90 डिग्री में आप देख सकते हैं, और इन दोनों का जो इंटरसेक्शन, this is the intersection of both the planes. You can see the intersection. This is known as reference line. This corner is known as reference line. This corner is known as reference line. Okay. So I am putting like this. This is my vertical plane, this is my horizontal plane, and this is the position of point A. So according to the observer, you can see the observer is here. ये मेरा observer है. यहाँ से इसने देखा, यहाँ पे कहीं पे point A का front view मिलेगा मुझे vertical plane में. ये observer इसने ऊपर से point A को देखा, यहाँ पे कहीं पे मेरा top view मिलेगा. यहाँ पे वर्टिकल प्लेन में फ्रंट व्यू, हॉरिजॉन्टल प्लेन में टॉप व्यू मिलेगा. ठीक है, दोनों ऑब्जर्वर के पॉइंट, मैं दोनों पॉइंट को मार्क कर लेता हूं. नाउ यू कैन सी दिस इज द फ्रंट व्यू व्हिच आई हैव मार्क्ड ऑफ पॉइंट ए, एंड दिस इज द टॉप व्यू ऑफ पॉइंट ए. Front view and top view. Okay. Now problem is that जब हमें front और top बनाना होगा तो क्या होगा, हमारी notebook को, हमारी sketchbook को, हमारी drawing sheet को क्या इस तरीके से रखना होगा, क्या drawing sheet को ऐसे मोड़ना होगा, दो हिस्सों को आपस में perpendicular रखना होगा, is it compulsory? No, it is not compulsory. To resolve this problem, there is a thumb rule. इस problem को resolve करने के लिए thumb rule है, and the thumb rule is that हम क्या करेंगे, जो हॉरिजॉन्टल प्रिंसिपल प्लेन है उसको 90 डिग्री से रोटेट कर लेंगे घड़ी की दिशा. वी विल रोटेट द हॉरिजॉन्टल प्रिंसिपल प्लेन थ्रू 90 डिग्री एंड क्लॉकवाइज डायरेक्शन. ये देखिए आप, ये मैंने हॉरिजॉन्टल प्रिंसिपल प्लेन को रोटेट कर दिया. एक बार फिर से देखेंगे आप, थोड़ा सा आगे की तरफ कैमरे में, ये हॉरिजॉन्टल प्रिंसिपल प्लेन को मैं 90 डिग्री से घड़ी की दिशा में घुमा रहा हूं. यू कैन सी now this is my reference, this is my reference. Above reference I know this is vertical plane, and below reference this is my horizontal plane. Here this is my front view, and here this is my top view. ये मेरा front view है और ये मेरा top view है. अब सवाल ये उठता है कि हमें बार बार इस तरीके से हमारी drawing sheet को fold करना होगा? नहीं, हमें हमारी drawing को इस तरीके से बार बार fold करने की आवश्यकता नहीं. हमें सिर्फ पॉइंट का एड्रेस पता होना चाहिए, और एड्रेस से हमें जजमेंट होना चाहिए पॉइंट का क्वाड्रेंट कौन सा है. अभी हमें पता है कि हमारा पॉइंट फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करता है, और हमें
जैसा कि अभी हमने कहा ये फ्रंट और ये टॉप आपको समझाने के लिए मैंने बनाया है, परंतु इसको ब्लैक बोर्ड पे आपको करना होगा तो आप कैसे करेंगे? When you have a question, don't think if anything is given over here. आपके सामने एक क्वेश्चन है, draw the projection of a point A, capital A, when it is 30 mm in front of PP and 20 mm above HP. हमें पॉइंट A का प्रोजेक्शन करना है जो वो 27 HP से ऊपर हो और T7 BP से दूर हो. तो ये अबव और फ्रंट से हमें पता लग रहा है कि पॉइंट फर्स्ट क्वाड्रेंट में और फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, तो हमने क्या करा, किताब से समझ लिया है. तो हॉरिजॉन्टल प्लेन पे हम रोटेट करते हैं तो रेफरेंस के नीचे का पोर्शन HP कहलाता है, रेफरेंस के ऊपर का पोर्शन BP कहलाता है. ऊपर फ्रंट व्यू बना रहता है, नीचे टॉप व्यू बना रहता है. तो हमारी ड्रॉइंग शीट में हम ऐसे करेंगे. हमारी ड्राइंग शीट में एक लाइन खींचेंगे, एक्स वाई लाइन व्हिच इज नोन एज रेफरेंस लाइन. नाउ वी नो अबव रेफरेंस लाइन वर्टिकल प्लेन एंड बिलो रेफरेंस लाइन हॉरिजॉन्टल प्लेन. हमें यहां पे पता है कि एक्स वाई के ऊपर जो है वर्टिकल प्लेन और एक्स वाई के नीचे जो है हॉरिजॉन्टल प्लेन. तो मैं यहां पे लिख देता हूं वीपी स्टैंड फॉर वर्टिकल प्लेन, एचपी स्टैंड फॉर हॉरिजॉन्टल प्लेन. हमें मालूम है वर्टिकल प्लेन में फ्रंट व्यू लिखता है, हॉरिजॉन्टल प्लेन पे टॉप व्यू लिखता है. ठीक है, अब सवाल ये उठता है हमें ड्राइंग बनाना है. नाउ द पॉइंट ए इज 20 mm अबव एचपी. अब आप यहां पर देखिए जरा, ये जो पॉइंट मैंने मार्क करा है फ्रंट व्यू ऑफ पॉइंट ए, ये एक्स वाई से कितना ऊपर है? वापस इस पोजीशन पे लाते हैं. अगर मान लीजिए ये मेरा पॉइंट है ए, दिस स्टॉक इज पॉइंट ए, ठीक है, एचपी से कितना ऊपर है? 20 mm. इसलिए इसका इमेज यहां पे कितना ऊपर दिखेगा? एक्स वाई से कितना ऊपर दिख रहा है? 20 mm दिख रहा है. तो मैं यहां पर कहीं पर भी एक्स वाई के ऊपर 20 mm पे पॉइंट मार्क कर लेता हूं, विच इज अ फ्रंट व्यू ऑफ पॉइंट ए. हमने इसका टॉप भी बना दिया. तो हमने यहां पे देखा कि पॉइंट इज 20 mm अबव एचपी, हॉरिजॉन्टल प्लेन से जितना ऊपर था जो उसका हाइट था हॉरिजॉन्टल प्लेन से, वो हमें फ्रंट व्यू से दिखाई दे रहा था, इसलिए वो हमने बनाया है वर्टिकल प्लेन. 20 mm के डिस्टेंस से हमने वर्टिकल प्लेन से दिखा, और वर्टिकल प्लेन से जो डिस्टेंस था वो हमें टॉप व्यू से दिखेगा. पॉइंट वर्टिकल प्लेन से कितना दूर है ये हमें टॉप व्यू से दिखता है, और टॉप व्यू बनता है हॉरिजॉन्टल प्लेन में. तो वर्टिकल प्लेन से पॉइंट की दूरी थी 30 mm, इसलिए हमने हॉरिजॉन्टल प्लेन में पॉइंट को कितना दूर बनाया एक्स वाई से, 30 mm बनाया. आप यहाँ पे देख सकते हैं ये मैंने पॉइंट आपके सामने मार्क करे थे, ये 20 mm ऊपर मार्क करा और ये 30 mm नीचे. जब मैंने हॉरिजॉन्टल प्लेन को 90 डिग्री से रोटेट करा तो मेरा एक मार्जिन जो फ्रंट व्यू का था वो ऊपर था और एक नीचे था, ऊपर वाला 27 नीचे वाला 30. आई होप यू अंडरस्टैंड. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव करते हैं यहाँ पे, दिस सिंपल. अच्छा, यहाँ पे एक और चीज जो रिमाइंडर कराएगी मुझे है फ्रंट व्यू में और टॉप व्यू में कैपिटल्स में लेटरिंग नहीं होती. क्वेश्चन में जरूर पॉइंट का नाम कैपिटल लेटर में हो सकता है, परंतु हमें ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में जब उसकी नेमिंग करना होगी तो हम स्मॉल लेटर्स का यूज करेंगे. फ्रंट व्यू में हम डैश लगाएंगे, जबकि टॉप व्यू में ऐसा हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है. फ्रंट व्यू टॉप व्यू को जो लाइन कनेक्ट कर रही है, जो लाइन ज्वाइन कर रही है, ए डैश और ए को जो लाइन ज्वाइन कर रही है, इसको हम बोलते हैं प्रोजेक्टर. इसको हम बोलते हैं प्रोजेक्टर. ओके, नाउ मूव टू द सेकंड पॉइंट.
Now what is the address of point R? The point R is 30 mm behind BP, 20 mm above HP. जो पॉइंट आर है वो बीपी से 37 पीछे है और एचपी से 27 ऊपर है। हम वापस से बुक के ऊपर उस पॉइंट को मार्क कर लेते हैं। ये पॉइंट आर, यहां पर मैंने पॉइंट आर मार्क कर लिया। सब फ्रंट व्यू वर्टिकल प्लेन पर ऊपर से हॉरिजॉन्टल प्लेन पे मैंने इसका टॉप व्यू मार्क कर लिया। वर्टिकल प्लेन पे इसका फ्रंट व्यू, हॉरिजॉन्टल प्लेन पे इसका टॉप व्यू, ये दोनों अगेन मैंने मार्क कर रखे हैं। आप देख सकते हैं यहां पे ये फ्रंट व्यू मार्क कर रखा है मैंने, ये टॉप व्यू मार्क कर रखा है। दिस इज फ्रंट व्यू, दिस इज टॉप व्यू। ठीक है, अब हमारा थंब रूल क्या बनता है? थंब रूल ये बोलता है कि हॉरिजॉन्टल प्रिंसिपल प्लेन को 90 डिग्री से घुमाएंगे घड़ी की दिशा में। We will rotate the horizontal principal plane in clockwise direction through 90 degree। हम ऐसा करते थे, क्या हो गया? Horizontal principal plane को जब मैंने 90 डिग्री से घुमाया घड़ी की दिशा में, तो xy लाइन के ऊपर ही दोनों प्रिंसिपल प्लेन आ गए। दोनों प्रिंसिपल प्लेन कहां पे आ गए? xy के ऊपर आ गए। मतलब अब वर्टिकल प्लेन के ऊपर है, हॉरिजॉन्टल प्लेन भी ऊपर है। इसका मतलब ये है कि फ्रंट व्यू भी xy के ऊपर बनेगा ड्राइंग शीट में और टॉप व्यू भी xy लाइन के ऊपर बनेगा ड्राइंग शीट में। तो यहां पर हम शुरुआत कहीं से भी कर सकते हैं, चाहे तो हम पहले फ्रंट व्यू बना लें, चाहे तो पहले हम टॉप व्यू बना लें। तो मैं पॉइंट आर का सबसे पहले बना लेता हूं फ्रंट व्यू। फ्रंट व्यू जो कि वर्टिकल प्लेन में बनेगा और वर्टिकल प्लेन में जो डिस्टेंस दिखती है वो हमें हॉरिजॉन्टल प्लेन की दिखती है। पॉइंट हॉरिजॉन्टल प्लेन से कितना ऊपर है, तो पॉइंट हॉरिजॉन्टल प्लेन से कितना ऊपर है? 27। तो फ्रंट व्यू में पॉइंट एक्स वाई से कितना ऊपर दिखेगा? 27 दिखेगा। तो मैं आर डैश बना लेता हूं। बी सेवन की हाइट पे मैंने आर डैश बना लिया बिकॉज द पॉइंट इज 20 mm अबव एचपी और हॉरिजॉन्टल प्लेन से डिस्टेंस होती है वो फ्रंट व्यू में दिखाई देती है, ये हमने सीख लिया है। सिमिलरली टॉप व्यू भी क्या बनेगा, क्योंकि हमने हॉरिजॉन्टल प्लेन को 90 डिग्री से घड़ी की दिशा में रोटेट कर दिया। सॉरी, जब हमने हॉरिजॉन्टल प्रिंसिपल प्लेन को घड़ी की दिशा से 90 डिग्री में रोटेट कर दिया तो हमारा हॉरिजॉन्टल प्लेन भी xy के ऊपर आ गया, इसलिए टॉप व्यू भी क्या बनेगा? ऊपर बनेगा। तो आर पॉइंट भी क्या बनेगा? ऊपर ही बनेगा, क्योंकि ऊपर ही वर्टिकल प्लेन है, ऊपर ही हॉरिजॉन्टल प्लेन है। तो टॉप व्यू बनाने के लिए जो डिस्टेंस हमें लगती है वर्टिकल प्लेन की लगती है। पॉइंट वर्टिकल प्लेन से कितना दूर है वो हमें ऊपर से दिखता है, टॉप व्यू से दिखता है। ये पीछे वाले प्लेन से मेरा मैं कितना आगे बढ़ाऊं ये ऊपर से देखने वाले दिखेगा, आप लोगों को नहीं दिखेगा। आप कैमरे से मुझे देख रहे हैं, यू आर नॉट एबल टू जस्टिफाई कि मैं इस बोर्ड से कितना आगे बढ़ाऊं, परंतु कोई अगर ऊपर से मुझे देखता है तो ही कैन एबल टू डिफाइन द डिस्टेंस ऑफ माइंड विद द बोर्ड। ठीक है, तो टॉप व्यू बनाने के लिए वर्टिकल प्लेन की जरूरत होगी। वर्टिकल प्लेन से दूरी कितनी है? पी सेवन बिहाइंड द व्यू। सो The point R is 30 mm behind the view. दूरी VP से बनेगी कहाँ पे? HP बनेगी, परंतु HP इस बार कहाँ है? XY लाइन के ऊपर। ठीक है, लॉजिक में कोई चीज नहीं है, बस हमारा वर्टिकल प्लेन अपनी जगह फिक्स है, वो हमेशा XY के ऊपर है, परंतु हमारा हॉरिजॉन्टल प्लेन जो अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है। जब पहले क्वाड्रेंट में था तो हॉरिजॉन्टल प्लेन को 90 डिग्री से घुमाया तो वो xy के नीचे चला गया, परंतु जब दूसरे क्वाड्रेंट में था, जब हमारा हॉरिजॉन्टल प्लेन, जब हमारा पॉइंट दूसरे क्वाड्रेंट में था, तो हॉरिजॉन्टल प्रिंसिपल प्लेन को मैंने 90 डिग्री से घुमाया तो हमारे दोनों प्लेन xy के ऊपर आ गए। तो इस वजह से मैंने मेरा पॉइंट r और r' का बनाया ऊपर बनाया। इन दोनों को हम एक लाइन से कनेक्ट करेंगे, दिस लाइन इज नोन एज प्रोजेक्टर, इसको हम बोलते हैं प्रोजेक्टर। ठीक है, ये बिल्कुल 3H पेंसिल से लाइटेस्ट बनता है। फ्रंट व्यू को हम डैश से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, r डैश, और टॉप ऑफ व्यू को विदाउट डैश, भले कहीं भी बने, xy के ऊपर बने चाहे तो xy के नीचे बने। ठीक है, लेट अस मूव टू द थर्ड पॉइंट q। नाउ व्हाट इज द एड्रेस ऑफ पॉइंट q? द पॉइंट q इज 20 mm
20 mm below HP and 30 mm behind you. The point Q is 20 mm below HP and 30 mm behind you. Okay. Now first mark the point on this notebook. हम point को notebook पर mark कर लेते हैं। यहाँ से notebook सजा ली इस तरीके से। यहाँ पे कहीं पे मेरा Q point जो है, इस पर top Q आएगा, horizontal plane पे। यहाँ पे कहीं पे वर्टिकल प्लेन पे फ्रंट व्यू आएगा, ठीक है? ये आपके सामने मैं कर देता हूँ, ये फ्रंट व्यू और ये टॉप व्यू, ये मैंने मार्क कर दिया, ठीक है? क्या करने वाले हैं? हम लोग क्या बोल रहे हैं? रोटेट हॉरिजॉन्टल प्लेन थ्रू 90 डिग्री इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन, घड़ी की दिशा में हॉरिजॉन्टल प्लेन को घुमा दो 90 डिग्री से। ये हॉरिजॉन्टल प्लेन, इसको घुमा दिया। अब आप देख सकते हैं ये हॉरिजॉन्टल प्लेन ऊपर आ गया, ये मेरा जो था थर्ड क्वाड्रेंट था, इसको मैंने 90 डिग्री से घुमाया तो एचपी कहाँ चला गया? एचपी एक्स वाई के ऊपर आ गया, बीपी एक्स वाई के नीचे चला गया, वर्टिकल प्लेन एक्स वाई लाइन के नीचे चला गया, हॉरिजॉन्टल प्लेन एक्स वाई के ऊपर आ गया, ठीक है? तो अब हमारा जो टॉप व्यू है वो एक्स वाई के ऊपर बनेगा और हमारा फ्रंट व्यू जो है वो एक्स वाई के नीचे बनेगा, ठीक है? थर्ड क्वाड्रेंट में व्हेन पॉइंट सिचुएटेड इन थर्ड क्वाड्रेंट देन हॉरिजॉन्टल प्लेन इज अबव एक्स वाई लाइन एंड वर्टिकल प्लेन इज बिलो एक्स वाई लाइन। ये बात हमें समझ में आ गई। तो हम सबसे पहले फ्रंट व्यू बनाएंगे। फ्रंट व्यू का मतलब है वर्टिकल प्लेन। वर्टिकल प्लेन का है एक्स वाई के नीचे, वर्टिकल प्लेन का है एक्स वाई लाइन के नीचे। तो हम सबसे पहले फ्रंट व्यू बनाते हैं। फ्रंट व्यू बनाने के लिए डिस्टेंस किसकी लगेगी? हॉरिजॉन्टल प्लेन की। कि पॉइंट हॉरिजॉन्टल प्लेन से कितना दूर है? पॉइंट हॉरिजॉन्टल प्लेन से 20 mm नीचे, 20 mm नीचे है और बनेगा कहां? वर्टिकल प्लेन में। वर्टिकल प्लेन का है एक्स वाई के नीचे। तो हम एक्स वाई के नीचे फ्रंट व्यू बना रहे हैं। डिस्टेंस हम टॉप ऑफ व्यू हॉरिजॉन्टल प्लेन के इस्तेमाल करेंगे। क्यू डैश 20 mm फ्रॉम एच पी, बनाया गया एच पी का दूरी वीपी में बनाया। दिस इज माई वीपी, वर्टिकल प्लेन एक्स वाई के नीचे है और सबसे पहले मैंने फ्रंट व्यू बनाया 20 mm फ्रॉम एच पी। अब मैं बनाऊंगा टॉप व्यू 30 mm फ्रॉम वीपी, बिहाइंड वीपी, और जो डिस्टेंस वीपी से होती है वो बनती है हॉरिजॉन्टल प्लेन। टॉप व्यू भी हॉरिजॉन्टल प्लेन में बनता है। हॉरिजॉन्टल प्लेन इस बार मेरा क्या है? एक्स वाई लाइन के ऊपर है, क्योंकि मैंने इस हॉरिजॉन्टल प्लेन को 90 डिग्री से घुमा दिया। तो मेरा टॉप व्यू जो एक्स वाई लाइन के ऊपर बनेगा, क्योंकि मेरा हॉरिजॉन्टल प्लेन एक्स वाई के ऊपर है। तो हॉरिजॉन्टल प्लेन में टॉप व्यू बनाएंगे। टॉप व्यू का डिस्टेंस कहां से लगेगी? वर्टिकल प्लेन से। पॉइंट वर्टिकल प्लेन से कितना दूर है? 30 mm। क्यू और क्यू डैश को जो लाइन ज्वाइन कर रही, कनेक्ट कर रही है, उसको हम बोलते हैं प्रोजेक्टर। तो टॉप व्यू क्यू बना, फ्रंट व्यू क्यू डैश बना। फ्रंट व्यू जो है एक्स वाई से 20 mm की दूरी पे बना, क्यू डैश। टॉप व्यू क्यू एक्स वाई से 30 mm की दूरी पे बना, जो कि वर्टिकल प्लेन से। बाकी कोई चीजें चेंज नहीं होगी। नाउ मूव टू द लास्ट पॉइंट बी, कैपिटल पॉइंट बी। नाउ व्हाट इज द एड्रेस ऑफ पॉइंट बी? द एड्रेस ऑफ पॉइंट बी इज, द पॉइंट बी इज 20 mm बिलो एच पी and 30 mm in front of BP. So let us mark the point B on the notebook first. हम notebook पे पहले point B को mark कर लेते हैं। यह हमारा horizontal plane, vertical plane, top view, front view. आप देख सकते हैं ये टॉप ऑफ व्यू फोर्थ क्वाड्रेंट, टॉप ऑफ व्यू फोर्थ क्वाड्रेंट, फ्रंट व्यू, टॉप ऑफ व्यू फ्रंट व्यू। क्या करने वाले हैं? इसको ड्राइंग शीट में बना रहे हैं। तो हॉरिजॉन्टल प्रिंसिपल प्लेन को घड़ी की दिशा में 90 डिग्री से घुमा दो। मैं हॉरिजॉन्टल प्रिंसिपल प्लेन को घड़ी की दिशा से 90 डिग्री में घुमा देता हूँ। ये मैंने हॉरिजॉन्टल प्रिंसिपल प्लेन को घुमाया 90 डिग्री घड़ी की दिशा में। तो क्या हो गया? ये एक्स वाई,
हॉरिजॉन्टल प्लेन भी एक्स वाई के नीचे और वर्टिकल प्लेन भी एक्स वाई लाइन के नीचे, दोनों प्रिंसिपल प्लेन कहां चल रहे हैं, एक्स वाई लाइन के नीचे. व्हाट वी आर अंडरस्टैंडिंग, व्हेन द पॉइंट इज सिचुएटेड इन फोर्थ क्वाड्रेंट एंड वी वांट टू ड्रॉ इट्स फ्रंट एंड टॉप व्यू, देन बोथ द व्यूज विल बी ड्रॉन बिलो एक्स वाई लाइन. दोनों व्यूज जो बनेंगे वो कहां बनेंगे, एक्स वाई लाइन के नीचे बनेंगे. दोनों के दोनों व्यू हमें नीचे बनाना है, ऊपर एक भी व्यू नहीं बनेगा, बिकॉज हमें हॉरिजॉन्टल प्लेन को हमेशा 90 डिग्री से घुमाना है, तभी हम ड्रॉइंग शीट पे दोनों व्यूज बना सकते हैं. तो हमारी एक्स वाई लाइन को ऑलरेडी ड्रॉ है, मैं कहीं पे भी इसमें सबसे पहले फ्रंट व्यू बनाता हूं, फ्रंट व्यू दैट इज बी डैश. और फ्रंट व्यू बनाने के लिए दूरी कौन से प्लेन से लगेगी, हॉरिजॉन्टल प्लेन से. पॉइंट हॉरिजॉन्टल प्लेन से कितना दूर है, बी सेवन बिलो, तो मैं बी सेवन की दूरी पर बी डैश बना दूंगा. ये मैंने पॉइंट बी डैश बना लिया 20 mm from reference line, front view बनाया, कहाँ बनेगा, vertical plane, vertical plane का है, x y के नीचे. अब हम बनाएंगे top view बनाने के लिए distance कहाँ से रखी है, vertical plane से point कितना दूर है, 30 mm की दूरी पर. और top view भी कहाँ बनेगा, horizontal plane का है, x y line के नीचे का. तो x y line के नीचे ही क्या बनेगा, top view, परंतु x y से कितना दूर रहेगा, 30 mm. I hope you understand the logic. एक बार सारे logics को हम recall कर लेते हैं. हमने देखा कि horizontal principal plane को हमेशा घुमाना होगा हमें 90 degree से घड़ी की दिशा में. Point अगर पहले quadrant में होगा तो vertical plane ऊपर होगा, horizontal plane नीचे होगा. अगर हमें question पढ़ के महसूस हो रहा है कि point second quadrant में, तो front view top view दोनों x y line के ऊपर बनेंगे, because horizontal और vertical plane दोनों ऊपर होंगे. अगर हमें question पढ़ के पता लग रहा है कि point हमारा third quadrant, अगर हमारा पॉइंट थर्ड क्वाड्रेंट में लाया करता है, तो फ्रंट और टॉप, अब हॉरिजॉन्टल प्लेन को जब हम 90 डिग्री से घुमाएंगे तो वो एक्स वाई के ऊपर चला जाएगा थर्ड क्वाड्रेंट के लिए, वर्टिकल प्लेन कहां आ जाएगा, थर्ड क्वाड्रेंट के लिए एक्स वाई लाइन के नीचे आ जाएगा. मतलब कि वर्टिकल प्लेन का फ्रंट व्यू नीचे बनेगा और हॉरिजॉन्टल प्लेन का टॉप ऑफ व्यू एक्स वाई के ऊपर बनेगा फॉर द थर्ड क्वाड्रेंट. फोर्थ क्वाड्रेंट की बात करें, अगर हमें क्वेश्चन पढ़ के पता लग रहा है कि पॉइंट हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में लाया करता है, तो हम हॉरिजॉन्टल प्लेन को जब 90 डिग्री से घुमाएंगे तो वो भी एक्स वाई के नीचे जाएगा, वर्टिकल प्लेन ऑलरेडी एक्स वाई के नीचे. तो फोर्थ क्वाड्रेंट में फ्रंट व्यू टॉप व्यू दोनों का बनेंगे एक्स वाई के नीचे बनेंगे. दूसरा पॉइंट हमें याद रखना है, हमेशा वर्टिकल प्लेन से जो दूरी होती है वो टॉप व्यू से दिखती है, हॉरिजॉन्टल प्लेन से जो दूरी होती है वो हमेशा फ्रंट व्यू से दिखती है. मतलब कि हॉरिजॉन्टल प्लेन की दूरी हमें वर्टिकल प्लेन में ड्रॉ करना है, वर्टिकल प्लेन की जो दूरी हमें हॉरिजॉन्टल प्लेन में ड्रॉ.